क्या नाम है आपका? मेरा नाम कृष। क्रिश, क्या दिक्कत हो गई आपको, बताइए। मैंने दिक्कत ये पीछे कमर में नीचे हड्डी में दर्द है बहुत, गिर गया था। आप गिर गए थे, कैसे गिरे? सीढ़ी से पैर फिसल गया था। ओके, कितना दिन पहले? 2 महीने हो गए, ढाई महीने हो गए। अच्छा, फिर तो कमर में चोट आ गई। हाँ बहुत दर्द है। और क्या दिक्कत है? बस यही दिक्कत है, बैठने में बहुत दर्द होता है पीछे कमर। काम क्या करते हैं आप? काम मैं अपना बिजनेस करता हूँ नॉर्मल, ज़्यादा कुछ। अपना बिजनेस है खुद का? किस टाइप का बिजनेस है? जीन्स वगैरह का। जींस वगैरह, तो उसमें बैठने का या कंप्यूटर पे भी कोई काम होता है? बैठने का। तो गर्दन में भी दर्द रहता होगा? हाँ गर्दन में भी रहता है थोड़ा बहुत। ठीक है, और कहीं शोल्डर वोल्डर में तो पेन नहीं है? नहीं नहीं। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है? ऐसे हाथ करके दिखाइए तो, इसमें कहीं पेन है आपको गर्दन में या शोल्डर में? नहीं नहीं। ऊपर जाके जरा ताली बजाइए, ताली बजाना है। हाँ, इसमें कहीं दिक्कत नहीं, अभी तक तो नहीं। कोई चक्कर ऊपर तो नहीं आता? नहीं। ठीक है, नीचे रखो, हाथ ले टाइट ये उतार दूँ? हाँ उतार दीजिए। बॉडी टाइट रखी ना, छोड़ो। हैंड को लूज कर दीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़िए, लूज लूज लूज, वेरी, छोड़ दीजिए, वेरी। ये वाला हाथ दीजिए, हैंड को लूज कीजिए, वेरी गुड। हाथ ऊपर कीजिए, वेरी, छोड़ दीजिए, बॉडी रिलैक्स। और पीछे हो जाइए जरा, और सीधा, बस। बॉडी शुड भी रिलैक्स। हाँ। गर्दन सीधा कर लीजिए, चेस्ट अप, हाँ। गर्दन को लूज कर दीजिए, छोड़ दीजिए, पूरा छोड़ दीजिए, गुड। लंबी सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, वेरी गुड। लंबी सांस, छोड़ दीजिए, वेरी। हाउ डू यू फील नाउ? अभी गर्दन कैसा लग रहा है बताओ? हाँ अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है ना? मैंने क्या बोला, बहुत सारे पेशेंट जो है डरते हैं, पता नहीं क्या होगा। दर्द तो नहीं होगा, ठीक है? नहीं, दोनों हाथ को पीछे बांधना है, बॉडी पीछे आ जाए, लंबी सांस, छोड़ दीजिए, बस, रिलैक्स, छोड़ दो, बॉडी टाइट रखना, बस, खड़े हो जाओ, ऐसे घूमिए, और दोनों हाथ को इस पे बांधना है, गर्दन सीधी, हाँ जी, और थोड़ा बीच में, हाँ जी, बस, बॉडी रिलैक्स, और बॉडी को पूरा लूज करके पीछे आने देना है, छोड़ देना है, ठीक है? आने दो, बस, छोड़ दो, रिलैक्स। अब इस पे आ जाओ, जूता था। हाँ सर उतार दो, पैर बिल्कुल सीधा, पैर लूज, रिलैक्स रिलैक्स, छोड़ो,
क्या पैर में दिक्कत है? नहीं नहीं, गुदगुदी में चुट। गुदगुदी लग रहा है, छोड़ो। ये पैर सीधा करो। अच्छा। बस, जितना जकड़न है सब खत्म हो जाएगा। बस देखना, अभी जब हो जाएगा तब बताना, ठीक है? ऐसे ही रखना, छोड़ो। इधर आइए। देख रहे? एक अंगूठा छोटा है, एक अंगूठा बड़ा। अभी देखो इसको कैसे करेक्ट करते हैं। छोड़ो, लूज लूज, लूज, यस, ऐसे ही रहो। पैर लूज कर दो पूरा। हाँ, कर दिया। यस यस। पैर सीधा, पैर सीधा करो। बस, हो गया? इक्वल हो गया। ये होता है, बहुत सारी चीजें होती हैं पैर। अब इधर आ जाओ। मैडम करवट हो जाओ। नहीं, करवट होना है, करवट। हाँ, मेरे से। हाँ, इस पैर को मोड़ लीजिए। हाँ, ये पैर सीधा रहेगा। छोड़ दो, ये छोड़ो। हाँ, बस। यहाँ बताना कमर में दर्द है क्या? इससे थोड़ा सा नीचे, यहाँ थोड़ा सा और। ये हाँ, यहीं टेल बोन में पेन है आपको, उसको भी करेक्ट कर देंगे अभी हम। थोड़ा सा नीचे। ठीक है, मैं देख ली। यही है ना? हाँ, ठीक है। बॉडी को रिलैक्स छोड़ दीजिए, ऐसे रहिए। हाँ, इसको ऐसे मर लीजिए, इसको छोड़ो। हाँ, बस बस बस। लंबी सांस लो, लंबी सांस। छोड़ो छोड़ो छोड़ो। गुड गुड, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। बच गया? हाँ। अब उस साइड हो जाओ, उस करवट। ये पैर सीधा। हाँ, ये मोड़ लो। वेरी गुड। ये हैंड को ऐसे। गुड। लंबी सांस, लंबी सांस। छोड़िए, बस। अब पेट के बल लेट जाओ, पेट के बल। हाँ, बस। लंबी सांस लीजिए। बस बस, वही तो आपको जकड़न है। लंबी सांस लेना, छोड़ो। बस, लंबी सांस, छोड़ो। बस, दर्द है। सीधा हो जाओ। मैं देख लिया। जरा नीचे आ जाओ, नीचे आ जाओ, नीचे मतलब उतर जाओ। हाँ, और आगे जाओ। हाँ, बस। पैर और आगे, पैर और आगे। बस, यही है ना? हाँ।
थोड़ा सा ऊपर, ये छोड़ो। यही। यही है ना? लंबी सांस लेना, छोड़ो, बस लंबी सांस, छोड़ो, गुड। सीधा हो जाओ और इस पे बैठ जाओ और बॉडी को पूरा ऐसे आने दो। वेरी गुड। लंबी सांस, छोड़ो, बस उस तरह से। लंबी सांस, छोड़ो, बस ये देखो, बस छोड़ दो, छोड़ो, छोड़ दो। बॉडी टाइट करना, टाइट करो, बॉडी टाइट करो। वेरी गुड। दर्द है अभी। हाँ हाँ, अभी देखना पूरा बॉडी रिलैक्स हो जाएगा। दोनों पैर उस साइड कर दो। अब पीछे आ जाइए पूरा, बस वेरी गुड। पूरा बॉडी रिलैक्स कर छोड़ दीजिए, इसको पूरा फैला लीजिए। पकड़े पकड़े, हाँ इसको, हाँ वेरी गुड। लंबी सांस, छोड़िए, बस छोड़ दीजिए। ऐसे ही रहना। सिर्फ स्पाज्मोटिक पेन भी हो गया आपको। नीचे आ जाओ। साले को भी। हाँ हाँ, वेरी गुड। अब जरा बैठ के 2 बार 3 बार उठना बैठना है। बस रिलैक्स। हाउ डू यू फील नाउ? अच्छा फील हो रहा है, लेकिन दर्द है अभी। दर्द तो रहेगा, दर्द तो अभी फिजियोथेरेपी भी आपका करेंगे। ये देखिए अभी हम जो आपका हाँ, किए अच्छा। पूरे स्पाइन का कायरोप्रैक्टिक कर दिए। इससे क्या हुआ कि आपका पूरा स्पाइन खुल गया, जो जकड़ा हुआ था ना वो पूरा खुल गया। और जो पेन है वो अभी फिजियोथेरेपी से बिल्कुल ठीक हो जाएगा। जो टेल बोन पेन है वो भी ठीक हो जाएगा। ठीक है, तो दर्शक के लिए क्या बताना चाहेंगे, बताइए। अच्छा फील हो रहा है, करा के बहुत रिलैक्स फील हो रहा है। ठीक है, ग्रेट बोल दीजिए। दिल्ली, दिल्ली कृष्णनगर श्री राम हॉस्पिटल, ओके। मेन रोड पे। आज पहला सिटिंग लेके कैसा लगा आपको? अच्छा लगा, आइए यहाँ पे आप भी। लग रहा है फील हो रहा है बहुत। पूरा बॉडी रिलैक्स हो गया ना? ग्रेट।